जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसमें हम इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर का एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पर 12 मार्च 2022 के न्यूज़पेपर में हमें कुछ खास एडिटोरियल्स देखने को मिलते हैं, न्यूज़ आर्टिकल्स देखने को मिलते हैं जो प्रीलिम्स मेंस दोनों ही पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इंडिया ने जो मिस फायर किया है मिसाइल को पाकिस्तान में, मतलब इंडिया ने एक मिसाइल जो है उसकी टेस्ट कर रहे थे और वो पाकिस्तान में जा गिरी, तो उसके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। देन आरबीआई की जो न्यू पेमेंट सर्विस है उसके बारे में हम जानेंगे एंड कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स है जो प्रीलिम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उन्हें हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको मैप बेस्ड एक्सरसाइज देखनी है। यहाँ पर ये जो कंट्री डार्क इसमें की गई है, ये कंट्री कौन सी है ये आपको बताना है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, मतलब अगर मैं और आसान शब्दों में थोड़ी हिंट दे दूं तो मिडिल ईस्ट जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। उसमें इतनी बड़ी कंट्री, अब आपको नाम आ ही गया होगा। खैर, तो यहाँ पर ये जो कंट्रीज के बारे में आपको लिखना है, वीडियो को पॉज करना है, इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखना है, कंट्री का नाम, कैपिटल, करेंसी, एथनिसिटी, जो भी इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होगी वो इन्फॉर्मेशन लिखना है एंड देन वीडियो को रिज्यूम करना है। सभी पार्टिसिपेट कीजिए, इससे आप ही का फायदा होगा। तो आइए एक्सप्लेन सेक्शन पर आते हैं। यहाँ पर मिसाइल जो है मिस फायर जो किया गया है इंडिया के द्वारा, जो मिसाइल पाकिस्तान में जा गिरी है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। आरबीआई की जो न्यू पेमेंट सर्विस है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। एंड यहाँ पर वाई लार्ज कैप्स एसआईपी यहाँ पर फोकस कर रही है। देखिए, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान एसआईपी जो है ये बेसिकली क्या होता है कि आप मंथली कुछ इन्वेस्टमेंट करते हो एंड देन कुछ टाइम के बाद उसके रिटर्न्स आपको मिलते हैं। जैसे म्यूचुअल फंड्स होता है, म्यूचुअल फंड्स में क्या होता है कि आप कोई पर्टिकुलर इसमें जो मैनेजर होता है उसको पैसा दे देते हो। एकदम आसान शब्दों में अगर समझना है, समझ लीजिए यहाँ पर एक मैनेजर है, आपने उसको पैसे दे दिए क्योंकि आप पर्टिकुलर शेयर जो है उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकते हो, आपको इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है, नॉलेज नहीं है शेयर मार्केट का। तो आप क्या करोगे, एक मैनेजर को दे दोगे कि भाई मेरे ये 50,000 रुपए हैं, आप इसको म्यूचुअल फंड जो उसमें डाल दो। अब वो क्या करता है, वो अलग अलग कंपनी के जो शेयर है उसमें इन्वेस्ट करता है। अब उसके कुछ प्रॉफिट जो है वो होंगे, है ना, प्रॉफिट होंगे एंड देन उसके बाद आपको उसके रिटर्न जो है वहां पर मिल दे दिए जाएंगे, मैनेजर अपना कुछ हिस्सा वहां पर रख देगा। अब यहाँ पर फर्क क्या होता है कि समझ लीजिए म्यूचुअल फंड थोड़े कम रिस्की होते हैं। क्यों कम रिस्की होते हैं, समझ लीजिए आपने कोई कंपनी के शेयर्स लिए, उस शेयर्स में आपने इन्वेस्ट किया और कंपनी को नुकसान हो गया, कंपनी को लॉस हो गया, तो शेयर की प्राइसेस जो है वो भी डाउन हो जाएगी। लेकिन म्यूचुअल फंड में क्या होता है कि काफी सारे शेयर्स वहां पर लिए जाते हैं, जिससे कि अगर एक आधे कंपनी के शेयर डाउन भी हो जाए, स्टिल बाकी जो है वो उसको कोप अप कर लेते हैं और आपको रिटर्न जो है अच्छे खासे मिल जाते हैं। एंड एसआईपी जो है सेम उसी फंडे पर चलती है, उसमें आपको मंथली इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है एंड देन काफी टाइम के बाद आपको उसके रिटर्न जो है वो मिल जाते हैं। तो इतनी आपको यहाँ पर पता रहना चाहिए। काफी वॉलिटिलिटी चल रही है वॉर की वजह से, तो ये सारे सिनारियो यहाँ पर फैक्टर जो है रोल प्ले करते हैं। बस इतनी आपको इन्फॉर्मेशन रहनी चाहिए, बाकी जो है कुछ काम का नहीं है। अगर हम एडिटोरियल पेज, आइडियाज पेज देखते हैं तो अगेन आज भी जो इलेक्शन है उसी के बारे में यहाँ पर जो बातें की गई है। कल की वीडियो में हमने देखा है इलेक्शन के रिजल्ट किस तरीके के रहे हैं। तो यहाँ पर डेमोक्रेसी वर्सेस डेमोक्रेसी बोलिए, रैशनल वोटर्स बोलिए, यहाँ पर प्लान फॉर द हिल्स बोलिए, यहाँ पर ब्रेकिंग द फॉर्मूला बोलिए। तो बेसिकली क्या है, जो बीजेपी की यहाँ पर जीत हुई है उत्तर प्रदेश में, जो यहाँ पर आम आदमी पार्टी है उनकी जो यहाँ पर जीत हुई है पंजाब में, उसी के बारे में पूरा डिस्कशन जो है वो किया जा रहा है। बीजेपी की सिर्फ यूपी में नहीं, पंजाब छोड़कर बाकी जितने भी राज्य हैं वहां पर जीत हासिल की है बीजेपी ने। तो इस तरीके से हमें चीजें जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो इस तरीके के आर्टिकल से आज चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एमएम अकेडमी ऐप अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो जरूर कीजिए। यहाँ पर मेरे द्वारा बहुत सारे कोर्सेज लाए जा रहे हैं जो आपको एग्जाम में काफी ज्यादा फायदा दिला सकते हैं। यहाँ पर आपको एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, गवर्नेंस, एथिक्स, डिजास्टर मैनेजमेंट, इंटरनल सिक्योरिटी, इकोनॉमी, एनवायरनमेंट, सभी कोर्सेज देखने को मिलेंगे। हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है लोएस्ट प्राइजेस में। तो डाउनलोड कीजिए एम अकेडमी ऐप, साइन अप कीजिए, डेमो लेक्चर्स देखिए, प्रोफाइल पर जाइए, परचेस कीजिए, प्लान लोएस्ट लोएस्ट प्राइजेस है। तो और कोर्सेज को एंजॉय कीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप डाउनलोड अभी की अभी करोगे और वीडियोस को एंजॉय करोगे। तो आइए यहाँ पर हम बात करते हैं कि जब मिसाइल जो है वो मिस फायर हो रही है तो ऐसे सिनारियों में क्या हो सकता है और क्या हो रहा है। इंडिया जो है उसने यहाँ पर एक्नॉलेज किया है। देखिए, पहले तो पाकिस्तान के द्वारा क्लेम किया जा रहा था कि भाई जो इंडिया है उनकी मिसाइल यहाँ पर आ गई है और यहाँ पर वो गिर गई है। तो बेसिकली यहाँ पर इंडिया के द्वारा कोई रिएक्शन नहीं आई थी, लेकिन फिर फाइनली पीआईबी के द्वारा, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो में एक रिलीज किया गया इंडिया के द्वारा, जहाँ पर इंडिया ने एक्नॉलेज किया कि हाँ भाई यहाँ पर जो माल फंक्शन है वो हुआ।
जिसकी वजह से एक्सीडेंटल फायरिंग जो है मिसाइल की वो यहाँ पर पाकिस्तान में जाकर लैंड हो गई। तो ये चीज़ यहाँ पर पाई गई है। अभी देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान के द्वारा, तो पाकिस्तान के द्वारा यहाँ पर थर्सडे को कहा गया है कि अनआर्म्ड, उसमें कोई आर्म्स नहीं थे, इंडिया की मिसाइल जो है 120 किलोमीटर इनसाइड द टेरिटरी यहाँ पर पाकिस्तान के वो गिरती है। और देन इंडिया के द्वारा एक प्रेस रिलीज किया जाता है जिसमें बोला जाता है कि भाई यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सीरियस व्यू ले रहा है, हाई लेवल कोर्ट ऑफ इंक्वायरी जो है वो यहाँ पर करेगा जो एक्सीडेंटल फायरिंग जो है मिसाइल की जो हुई है उस बारे में। यहाँ पर मिसाइल जो है पाकिस्तान के एरिया में लैंड हुई है ऐसा यहाँ पर कहा गया है, और ये डीपली रिग्रेटेबल है, मतलब बेसिकली यहाँ पर क्षमस्व है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। और यहाँ पर रिलीफ है कि कोई भी लॉस ऑफ लाइफ जो है वो नहीं हुई है इस एक्सीडेंट की वजह से, और इसीलिए ये कोई बड़ा मुद्दा जो है वो इंटरनेशनल स्फीयर में नहीं बनेगा। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब देखिए यहाँ पर सवाल ये होता है कि जब भी कोई ऐसे टेस्ट होती है, कोई भी मिसाइल टेस्ट होती है, कुछ भी होता है, तो उसमें क्या इंडिया को पाकिस्तान को या पाकिस्तान ने इंडिया को इन्फॉर्म करना होता है? बिल्कुल। देखिए जो प्री नोटिफिकेशन है ऑफ फ्लाइट टेस्टिंग ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल अग्रीमेंट साइन किया गया 2005 में, इसके तहत ईच कंट्री जो है उसने यहाँ पर प्रोवाइड करना चाहिए एडवांस नोटिफिकेशन फ्लाइट टेस्ट के बारे में कि यहाँ पर हम लैंड या फिर सी लॉन्च जो है सरफेस टू सरफेस बैलिस्टिक मिसाइल है, हम यहाँ पर टेस्टिंग जो है वो करने वाले हैं, ये यहाँ पर नोटिफिकेशन प्रोवाइड करनी पड़ती है। तो आपको अगर ऐसा स्टेटमेंट आता है प्रीलिम्स में कि क्या यहाँ पर नोटिफिकेशन के जरिए इंतजार करना पड़ता है, तो आपको ऐसा लगेगा कि नहीं यार हम हमारी कंट्री में टेस्ट कर रहे हैं, है ना। हम थोड़े ऐसे सिनारियों में क्या होता है जब इंडिया पाकिस्तान आ जाता है, हम थोड़े ज़्यादा ही नक्सलिज्म की भावना जो है वो फूट फूट कर उभरती है, और वैसे सिनारियों हम सोचते हैं कि हमारा टेस्ट है, हम पाकिस्तान को क्यों बताएंगे। लेकिन यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता है, प्री नोटिफिकेशन यहाँ पर देना पड़ता है, अग्रीमेंट जो साइन किया गया था 2005 में उसके तहत। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर ध्यान में रखनी है। दूसरी चीज़ जो यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट निकल कर आती है वो ये है कि टेस्टिंग जो है, टेस्टिंग कंट्री उसने यहाँ पर नोटिफाई द अदर नेशन नो लेस देन 3 days इन एडवांस। यहाँ पर हम जो लॉन्च करने वाले हैं, एक विंडो जो हम रखते हैं, तो 3 days एडवांस में ही यहाँ पर बताना पड़ेगा कि हम यहाँ पर फ्लाइट टेस्ट करने वाले हैं, लैंड बोलिए, सी बोलिए, या सरफेस टू सरफेस मिसाइल जो है वो बोलिए। अब ये मिसाइल जो यहाँ पर की गई थी, जो यहाँ पर अपना पाथ जो है उसने डाइवर्ट कर दिया, तो ये बेसिकली कौन सी मिसाइल है? देखिए यहाँ पर कोई भी कंट्री ने, भले इंडिया हो भले पाकिस्तान हो, उन्होंने यहाँ पर सीधे तरीके से बोला नहीं है कि हाँ यही मिसाइल जो है वो लॉन्च की गई थी या यही मिसाइल थी। हाँ, पाकिस्तान के द्वारा यहाँ पर इसको सुपरसोनिक मिसाइल जो है वो जरूर कहा गया है। सुपरसोनिक का मतलब होता है भाई कि यहाँ पर जो स्पीड ऑफ साउंड है उससे ज़्यादा, है ना, मैच जो हम बोलते हैं, मैच इसमें कैलकुलेट करते हैं, तो यहाँ पर सुपरसोनिक जो है वो हम यहाँ पर देखने को मिलती है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि बेसिकली इसको सुपरसोनिक है तो ब्राह्मोस जो है वो कहा जा रहा है। ब्राह्मोस मिसाइल क्या है? तो ब्राह्मोस जो है राम जेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, शॉर्ट रेंज, जो डिफेंस डीआरडीओ के द्वारा और रशियन फेडरेशन एनपीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। ब्राह्मोस को नाम दिया गया है दो मेजर रिवर्स इंडिया और रशिया के, ब्रह्मपुत्र एंड मॉस्कवा। अब यहाँ पर टेक्निकल डिटेल स्टेज 1 स्टेज 2 इसमें देखने को मिलता है। स्टेज 1 जो है सॉलिड प्रोपेलेंट है और लिक्विड रामजेट इंजन है। स्टेज 2 में अगर हम देखते हैं स्पेशल फीचर्स अगर हम देखते हैं ब्राह्मोस के, तो यहाँ पर स्टिल्थ टेक्नोलॉजी है, छुपकर यहाँ पर रहती है, दिखती नहीं है। एडवांस्ड गाइडेड सिस्टम यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि पहले यहाँ पर गाइड कर दो एंड देन छोड़ दो और वो चली जाएगी, फॉरगेट, है ना, फायर एंड फॉरगेट। देन उसके बाद हाई टारगेट एक्यूरेसी हमें देखने को मिलती है, वेदर कंडीशंस कैसे भी रहे, भाई बादल रहे, फिर भी यहाँ पर रेडार में वो आ जाती, भिड़ जाती है। कांस्टेंट सुपरसोनिक स्पीड इसकी हमें देखने को मिलती है। फायर एंड फॉरगेट प्रिंसिपल, एक बार फायर कर दिया फिर भूल जाओ, वो अपने आप टारगेट पे जाकर भिड़ जाएगी। ब्राह्मोस जो है लॉन्च किया जा सकता है लैंड से, एयरक्राफ्ट से, शिप से, इवन सबमरीन जो है उनसे भी लॉन्च किया जा सकता है, सबमरीन जो पानी के नीचे रहती है। वन ऑफ द हेवीएस्ट मिसाइल है, वेट 2.5 टन जो है इसका हमें देखने को मिलता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ब्राह्मोस के बारे में जो आपको यहाँ पर पता रहना जरूरी है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ट्रेजेक्टरी जो यहाँ पर हुई है वो कैसे एक्सप्लेन किया जाता है। देखिए एक बार आपको मैप में दिखा देता हूँ ट्रेजेक्टरी, उसके बाद आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। ये जो ट्रेजेक्टरी है ये बेसिकली एक सिर्फ समझाने के लिए है या समझने के लिए है, बाकी एकदम मैप बेस्ड एक्यूरेसी यहाँ पर आप एक्सपेक्ट मत कीजिए। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसके आसपास जो है वो हमें यहाँ पर लॉन्च होती हुई देखने को मिली। देन नॉर्मली इंडियन टेरिटरी में ही यहाँ पर समझ लीजिए साउथ वेस्ट जो है वो जा रही थी, एंड देन सडनली क्या होता है, सडनली यहाँ पर ये नॉर्थ वेस्ट रूट जो है वो अपना लेती है एंड पाकिस्तान की जो टेरिटरी है उसमें घुस जाती है।
एंड पाकिस्तान के टेरिटरी में घुस के फिर वो बवाल खड़ा कर देती है, वहां पर वो गिर जाती है, लेकिन कोई भी जान की हानि नहीं हुई। तो इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर डायरेक्शन मीडिया पाकिस्तान ने बोला है कि यहाँ पर सिरसा जो है वहां से पिकअप किया गया 104 किलोमीटर फ्रॉम द नियरेस्ट पॉइंट ऑफ बॉर्डर। मिसाइल यहाँ पर 70 to 80 किलोमीटर विद इन इंडियन टेरिटरी यहाँ पर जाती है। देन उसके बाद साउथ वेस्ट जो टर्न है वो यहाँ पर लेती है। देन उसके बाद सडनली क्या होता है, यहाँ पर डायरेक्शन जो है नॉर्थ वेस्ट की तरफ चल जाती है, जो मैंने आपको यहाँ पर बताया। एंड देन उसके बाद जो पाकिस्तान की टेरिटरी है उसमें घुसकर वहां पर वो गिर जाती है। तो ये चीज यहाँ पर देखने को मिली है। अब यहाँ पर रीजन क्या बताया गया है, देखिए रीजन जो है वो टेक्निकल फेलियर यहाँ पर बोला गया है कि भाई हमको गाइड करना पड़ता है, पहले ही बताना पड़ता है कि क्या क्या यहाँ पर ट्रेजेक्ट्री उसकी रहने वाली है। तो हो सकता है कि ट्रेजेक्ट्री जो है वो डालने में कुछ गलती हो गई हो, या फिर डालने के बाद भी अपने आप उसने अपने आप को अपडेट कर दिया हो, ऐसा भी वहाँ पर हो सकता है ना। जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं वो वहाँ पर गलती से अलग ही अपडेट हो गए हो, तो ये यहाँ पर देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर काफ़ी कॉम्प्लिकेशन जो है वो क्रिएट हो सकते हैं ऐसे सिनारियों में। क्या होता है कि जब भी इस तरह की कोई चीज़ हो जाए तो यहाँ पर ये हम बोल सकते हैं कि हाँ भाई यहाँ पर कंट्रीज ने मैच्योरिटी के साथ इस चीज़ को लिया, नहीं तो इस चीज़ का ऑलरेडी जब वॉर चल रहा है, ऑलरेडी इतना बड़ा संग्राम चल रहा है, उस समय पर इसका काफ़ी ज़्यादा बवाल जो है वो क्रिएट किया जा सकता था। और ऐसे सिनारियों में क्या होता है कि हमला जो है वो भी हो जाता है कभी कभार, और जब दोनों ही देश जो है वो न्यूक्लियर कैपेबल हो, न्यूक्लियर कंट्रीज हो, तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पर और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन जो है वो क्रिएट हो सकते हैं। तो अच्छा है कि इसको ज़्यादा यहाँ पर कॉम्प्लिकेटेड जो है वो नहीं बनाया गया, और सिचुएशन जो है इस तरीके की हमें देखने को मिली है। तो हमें उम्मीद करता हूँ आपको ये टॉपिक अच्छे समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि यूपीआई 123 पे ये क्या है। तो यहाँ पर जो सर्विस है ये यहाँ पर लाई गई है आरबीआई के द्वारा, जो यहाँ पर हेल्प करने वाली है 40 करोड़ फीचर फोन यूजर्स को। फीचर फोन यूजर्स मतलब कौन? स्मार्टफोन होते हैं, फीचर्स फोन होते हैं। स्मार्टफोन मतलब जो हम आज यूज कर रहे हैं, जहाँ पर हमें स्क्रीन टच मिल रहा है, जहाँ पर इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल रही है, जहाँ पर सब कुछ मिल रहा है। फीचर फोन की अगर हम बात करते हैं तो मतलब जो पहले आते थे, है ना, नंबर डायल करो, उस तरीके के फोन। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, आज हम हमारे पास स्पेशल स्मार्टफोन्स है, उसके जरिए हम यूपीआई के जरिए, फोन पे के जरिए, गूगल पे के जरिए हम पेमेंट जो है वो कर देते हैं। लेकिन जिनके पास फीचर फोन है वो कैसे पे करेंगे, क्योंकि यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है। तो उनके लिए सर्विस बेसिकली लाई गई है यूपीआई 123 पे। इसमें क्या होगा, इसमें रूरल पार्ट में जो लोग रहते हैं जिनके पास फीचर फोन है, वो भी अब ऑनलाइन जो है वो पेमेंट कर पाएंगे। मतलब डिजिटलाइजेशन में एक और बूस्ट यहाँ पर हमें देखने को मिलने वाला है। तो ये चीज यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या हो रहा है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई। अभी देखिए आपको यहाँ पर आपके लिए एक होमवर्क है कि यूपीआई जो है इसके रिगार्डिंग आपको कमेंट सेक्शन में डिटेल्स लिखने हैं। ये आपके लिए होमवर्क है, और मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप जितने भी हैं सभी के सभी आप लिखोगे, क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि प्रीलिम्स में यूपीआई पर क्वेश्चन पूछ जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पर यूपीआई अगर हम देखते हैं तो ये स्मार्टफोन तक ही लिमिटेड था कि भाई स्मार्टफोन में ही सिर्फ जो पेमेंट है वो हो पाएगा, ऑनलाइन पेमेंट हो पाएगा। लेकिन अब यहाँ पर फीचर फोन में भी इसकी अवेबिलिटी जो है वो ला दी गई है, बिना इंटरनेट के अब आप पेमेंट जो है वो कर सकते हो। ठीक है, यूपीआई 123 पे इसके द्वारा। अब इसमें अगर आप देखोगे तो इम्पैक्ट जो है इस मूव का क्या होने वाला है, बट ऑब्वियस है। इसके फायदे क्या है, एक तो रूरल एरिया में जो लोग रह रहे हैं जिनके पास फीचर फोन है वो भी अब ऑनलाइन पेमेंट कर पाएंगे, है ना, सीधा। अब उनको भी पैसे लेकर जो है वो नहीं जाना पड़ेगा, कि काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस आते हैं। गवर्नमेंट जब सीधा पेमेंट जो है वो बैंक अकाउंट में डालती है, तो समझ लीजिए एटीएम है वो यूज़ नहीं करते आ रहा है, वो किसी और को एटीएम दे देते हैं, पिन दे देते हैं, एंड देन वो उनको धोखा देके निकल जाता है। तो ऐसी भी सिचुएशन काफ़ी हमें देखने को मिली है। अब यहाँ पर डिजिटल पेमेंट का और ज़्यादा यहाँ पर इम्पैक्ट जो है वो बढ़ जाएगा। सर्विस जो है बिना इंटरनेट कनेक्शन की हो रही है, तो एकदम ही आसान इसमें अब जो पेमेंट है वो यहाँ पर हो पाएगा, जिसकी वजह से फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है वो अब यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है ना। डिजिटल एडॉप्शन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, जो पेमेंट वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये कुछ फ़ायदे जो है इसके हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर ये काम कैसे करेगा, तो इसमें अलग अलग जो फंक्शंस है वो दिए हुए हैं, जैसे कॉलिंग एंड आईवीआर, इंटरेक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स नंबर, ये आप कॉल कर सकते हो। देन उसके बाद कॉलिंग के जरिए आपको ऑप्शंस आ जाएंगे, एंड देन उसके बाद वो आपको कॉल बैक करेंगे, यूपीआई जो है वो आपको देना पड़ेगा, एंड ये सारी चीज़ें हो जाएगी। देन उसके बाद यहाँ पर मिस्ड कॉल जो है फैसिलिटी वो भी यहाँ पर दी गई है। मिस्ड कॉल जो है फीचर ये अलाउ करता है फ़ोन को कि उनके बैंक अकाउंट जो है वो एक्सेस करें, एंड रूटीन ट्रांजैक्शन जो है वो वहाँ पर प्रोवाइड करें, है ना। मतलब ट्रांसफ़र करना फंड को, रेगुलर परचेस करना, बिल पेमेंट करना, ये सारी चीज़ें जो है वो इसके ज़रिए हो सकती है। तो ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा इसका हमें यहाँ पर देखने को मिलता है।
अब देखिए यहाँ पर कुछ न्यूज़ जो है वो हमें देखने को मिलती है, जैसे कि यहाँ पर लिमिटेड इकोनॉमिक इम्पैक्ट। क्या लिमिटेड इकोनॉमिक इम्पैक्ट? तो बेसिकली यहाँ पर क्या हुआ है, रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है और उसके लिए जो यूएसए हैं उसने ऑलरेडी काफ़ी सारे सैंक्शन जो है वो लगाए हैं। लेकिन और एक सैंक्शन बोल सकते हैं या फिर एक मेजर यहाँ पर लिया गया है यूएसए के द्वारा कि मोस्ट फेवर्ड नेशन जो है वो अब यहाँ पर हटा दिया गया है। ये जो स्टेटस था रशिया को वो अब हटा दिया गया है। हालांकि एक्सपर्ट्स के द्वारा बोला जा रहा है कि मोस्ट फेवर्ड ऑलरेडी इतने सैंक्शंस लगाए गए हैं यूएसए के द्वारा रशिया पर, और इतना बड़ा कोई ट्रेड भी नहीं है, क्योंकि मोस्ट फेवर्ड नेशन का अगर ट्रेड हो, जैसे इंडिया ने भी हटा दिया था पाकिस्तान के लिए, है ना, याद कीजिए। तो अगर मोस्ट फेवर्ड नेशन का ट्रेड हो तो हो सकता है कस्टम ड्यूटी जो है वो कम लगे, जो भी चीज़ें इंपोर्ट हो रही है रशिया से। लेकिन अब यहाँ पर हटा दिया गया है तो जो इंपोर्ट ड्यूटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ाई जा सकती है। लेकिन खैर उसका इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी सारे सैंक्शंस जो है ऑलरेडी लगाए हुए हैं। उसी के साथ साथ इतना ज़्यादा ट्रेड वॉल्यूम जो है वो भी हमें दो कंट्रीज के बीच में देखने को नहीं मिलता है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो बिडेन जो है उसने यहाँ पर एडिशनल एवेन्यू जो है ट्रेड का वो भी कट कर दिया दोनों ही देशों के बीच में। जैसे यहाँ पर इंपोर्ट जो है सी फूड का, वोडका का, कुछ डायमंड्स का, ये भी यहाँ पर ख़त्म कर दिया है। उसी के साथ साथ यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट जो है उसने अपना एक्सपोर्ट जो है रशिया को ये भी रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। लग्जरी आइटम्स जो है, वॉचेस बोलिए, व्हीकल्स बोलिए, अल्कोहल बोलिए, ज्वेलरी बोलिए, एप्रल बोलिए, ये भी यहाँ पर बंद कर दिए हैं। यूरोपियन यूनियन ने अपना सेट यहाँ पर चलाया है, जिससे कि रशियन इकोनॉमी जो है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नीचे आ गई है, और जिसके चलते यहाँ पर इंडिया को वो सस्ते दामों पर भी ऑयल जो है वो प्रोवाइड करने की बात कर रही है रशिया। तो अब ऐसे सिनारियों में देखने वाली बात होगी कि क्या यहाँ पर इम्पैक्ट जो है रशिया पर पड़ता है। नेक्स्ट यहाँ पर एक न्यूज़ है कि चाइना ने लॉकडाउन लगा दिया है, जहाँ पर 9 मिलियन लोग रहते हैं नए कोविड केसेस के स्पाइक की वजह से। तो यहाँ पर नए स्पाइक आए हैं, नया वायरस, और उसकी वजह से जो केसेस है काफ़ी तेज़ी से बढ़े हैं, और इसकी वजह से चाइना जो है वहाँ पर लॉकडाउन जो है लगाने की बात की गई है, और लॉकडाउन जो है वो लगाया गया है। तो ये सिचुएशन यहाँ पर निकल कर आ रही है, बाकी कुछ खास नहीं है इसमें जाने लायक। बाकी आप सतर्क रहिए, सावधान रहिए। और एक न्यूज़ आ रही है कॉम्पिटिशन कमिश्नर ऑफ इंडिया के बारे में। तो यहाँ पर कॉम्पिटिशन कमिश्नर ऑफ इंडिया नॉट टू प्रोसीड अगेंस्ट अमेजॉन। तो यहाँ पर सीसीआई के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन रहना चाहिए, क्योंकि ये प्रीलिम्स में आपको इस पर क्वेश्चन जो है वो आ सकता है। तो कॉम्पिटिशन कमिश्नर ऑफ इंडिया अगर आप देखोगे एक स्टैट्यूटरी बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जो रिस्पॉन्सिबल है कॉम्पिटिशन एक्ट 2002 को एनफोर्स करने के लिए। मोनोपोलीज एंड रिस्ट्रिक्टेड ट्रेड प्रैक्टिस एक्ट 1969 हमें देखने को मिला। मतलब क्या है, किसी की भी मोनोपोली नहीं होनी चाहिए। मोनोपोली मतलब क्या, कि भाई वही सिर्फ वो चीज़ बेच रहा है, बाकी और कोई भी नहीं उसके कंपटीशन में, ठीक है। तो ये नहीं होना चाहिए। तो ये यहाँ पर पहले लाया गया था, देन उसको रिपेल किया गया, रिप्लेस किया गया कॉम्पिटिशन एक्ट 2002 के तहत। ये राघवन कमेटी जो उसके रिकमेंडेशन पर, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें प्रॉपर कॉम्पिटिशन रहना ज़रूरी है। जो कंज्यूमर्स हैं उनको भी कॉम्पिटिशन मिलनी चाहिए, क्योंकि अगर अकेला ही कोई व्यक्ति है तो फिर कैसा भी, जैसे ट्रेन समझ लीजिए, पहले पूरी की पूरी मोनोपोली है गवर्नमेंट की, तो ट्रेन कितने खराब ट्रेन चल रही है, वॉशरूम इतने खराब है, लेट हो रही है, कोई मतलब नहीं। कंपटीशन जब बढ़ती है तो वहाँ पर जो ट्रेन है, जैसे फ्लाइट्स है कि भाई ये फ्लाइट अच्छी है, फ्लाइट बुरी है, कंपटीशन बढ़ रही है तो लोगों का वहाँ पर बुकिंग भी उस तरीके से होता है। इंटेंसिव ऑर्गेनाइज हाई कॉन्फिडेंस लेवल यहाँ पर रहना चाहिए, कंज्यूमर्स को बेस्ट से बेस्ट प्रोडक्ट मिलना चाहिए और लोएस्ट प्राइसेस में मिलना चाहिए। प्रोफेशनलिज्म, ट्रांसपेरेंसी, यहाँ पर ये सारी चीज़ें एनफोर्स करना। यहाँ पर एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट जो इसको ये प्रोहिबिट करता है कि भाई जो मोनोपोली क्रिएट करे उसको खत्म करो। मोनोपोली क्रिएट जो है वो नहीं होनी चाहिए। फंक्शंस अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एडवर्स इंपैक्ट जो कंपटीशन पर डालता है उसको यहाँ पर एलिमिनेट कर दो। कोई भी ऐसी चीज़ है जैसे कि जियो है तो भाई सबको खा रहा है, नहीं होना चाहिए। ओपिनियन और कंपटीशन इश्यूज जो है, कंपटीशन के जो भी इश्यूज होते हैं उस पर अपना ओपिनियन जो है वो प्रोवाइड करना। बेसिकली कंज्यूमर का वेलफेयर होना चाहिए। जो कंज्यूमर है, कि कंज्यूमर का वेलफेयर कब होगा, जब उसको वेरियस ऑप्शंस मिलेंगे, वेरियस कंपटीशन चलेगी मार्केट में, है ना। फेयर एंड हेल्दी कंपटीशन जो इकोनॉमिक एक्टिविटी में वो रहना चाहिए, जिससे कि R&D भी बढ़ती है, इनोवेटिव प्रोडक्ट्स भी आते हैं। कंपटीशन पॉलिसीज को सही तरीके से इंप्लीमेंट करना, इफेक्टिव रहना कंपटीशन एडवोकेसी को यहाँ पर कैरी आउट करने के लिए। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। कंपोजिशन अगर हम देखते हैं तो एक चेयरपर्सन वहाँ पर हमें देखने को मिलता है, 6 मेंबर्स है एक्ट के हिसाब से। कमीशन कॉसी जुडिशियल बॉडी है, मतलब डिसीजन जो है वो भी प्रोवाइड करती है। जुडिशरी क्या करती है, डिसीजन देती है, निर्णय सुनाती है। कॉसी मतलब क्या है, सेमी मतलब क्या है, ये पर्टिकुलर उसी मर्डर का कोई केस लेके चला गया उसके पास तो नहीं करेगी। कंपटीशन के बारे में कोई केस है उसी पर वो जो है वो अपने ये दे सकती है। एलिजिबिलिटी अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एबिलिटी, इंटीग्रिटी रहना चाहिए, जज ऑफ हाई कोर्ट के लिए क्वालिफाई रहना चाहिए, स्पेशल नॉलेज रहना चाहिए। ये सारी चीज़ें इसमें हमें देखने को मिलती है। नीड क्या है,
जिससे कि फ्री इंटरप्राइज जो है वो प्रमोट हो सके। यहाँ पर मार्केट डिस्टॉर्शन जो होता है, मार्केट जो खराब होता है उसको हम प्रोटेक्ट कर सके। मोनोपोली क्रिएट हो गई तो मार्केट खराब हो जाएगा। डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को प्रमोट किया जा सके, क्योंकि क्या होता है, कंपटीशन जब बढ़ती है तो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज भी कॉम्पिटिटिव होती है, उनको भी इनोवेटिव करना पड़ता है, उनको भी R&D करनी पड़ती है, वो करके वो बेहतर होते हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। तो हमें उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और theacademy.in ये वेबसाइट विजिट जरूर कीजिए। यहाँ पर आप फाउंडेशन कोर्स में जाओगे तो आपको वेरियस फाउंडेशन कोर्सेज देखने को मिलेंगे जो आपको एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा फायदा दिला सकते हैं। आप न्यूज़पेपर एनालिसिस किसी भी डेट का यहाँ पर जाकर फ्री में देख सकते हो। विजिट जरूर कीजिए theacademy.in और वीडियोज़ को एंजॉय कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। शेयर जरूर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।